आज सुबह सुबह मैंने इस जंगली कबूतर को कबों से छुड़ाया है और ये बेहोश हो गया था बेचारा। ये देख सकते हैं आप। थोड़ा इसको मैं अब रूम हीटर के सामने लूँगा, थोड़ा गर्म करूँगा। शायद इसको प्यास भी लगी होगी, इसको खाना भी खिलाऊँगा मैं। थोड़ा इसको पानी खिलाएंगे। मत खाओ तो बस नहीं।